देखो बच्चों, ये है कैरम बोर्ड। इसे हिंदी में कैरम बोर्ड कहते हैं। ये घर के अंदर बैठकर खेलने का खेल है। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है स्ट्राइकर। इसे हिंदी में स्ट्राइकर कहते हैं। इससे कैरम के गोटियों को मारते हैं। ये स्ट्राइकर है। अब ये देखो बच्चों, ये है कैरम कॉइन्स। इसे हिंदी में कैरम गोटियां कहते हैं। ये छोटे छोटे गोल टुकड़े होते हैं। कैरम गोटियां हैं। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है लूडो बोर्ड। इसे हिंदी में लूडो बोर्ड कहते हैं। ये 4 लोगों का मजेदार खेल है मेरे लाल। बोर्ड है। अब ये देखो, ये है डाइस। इसे हिंदी में पासा कहते हैं। इससे नंबर निकालते हैं। अब ये देखो बच्चों, ये है चेस बोर्ड। इसे हिंदी में शतरंज बोर्ड कहते हैं। ये दिमाग से खेलने वाला खेल है प्यारे बच्चों। ये शतरंज बोर्ड है। ये देखो, ये है चेस पीसेस। इसे हिंदी में शतरंज के मोहरे कहते हैं। ये अलग अलग आकार के होते हैं। ये शतरंज के मोहरे हैं। अब ये देखो बच्चों, ये है प्लेइंग कार्ड्स। इसे हिंदी में ताश के पत्ते कहते हैं। इससे कई तरह के गेम खेलते हैं। ये ताश के पत्ते हैं। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है टेबल टेनिस रैकेट। इसे हिंदी में टेबल टेनिस बैट कहते हैं। इससे गेंद को मारते हैं। ये टेबल टेनिस बैट। देखो बच्चों, ये है पिंग पोंग बॉल। इसे हिंदी में टेबल टेनिस गेंद कहते हैं। ये बहुत हल्की होती है प्यारे बच्चों। ये देखो, ये है डार्ट बोर्ड। इसे हिंदी में डार्ट बोर्ड कहते हैं। इसमें निशाना लगाते हैं। ये डार्ट बोर्ड है। अब ये देखो बच्चों, ये है डार्ट्स। इसे हिंदी में डार्ट्स कहते हैं। इन्हें बोर्ड पर फेंकते हैं। ये डार्ट्स हैं। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है पजल। इसे हिंदी में पहेली कहते हैं। इसे जोड़कर तस्वीर बनाते हैं। मेरे लाल, अब ये देखो, ये है रूबिक्स क्यूब। इसे हिंदी में रूबिक क्यूब कहते हैं। इसे घुमाकर रंग मिलाते हैं। रूबिक क्यूब है। बने। अब ये देखो बच्चों, ये है बिल्डिंग ब्लॉक्स। इसे हिंदी में ब्लॉक्स कहते हैं। इससे अलग अलग चीजें बनाते हैं। ये ब्लॉक्स हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये है टॉय ट्रेन सेट। इसे हिंदी में खिलौना ट्रेन सेट कहते हैं। ये पटरी पर चलती है। ये खिलौना ट्रेन सेट है। अब ये देखो बच्चों, ये है बोर्ड गेम स्पिनर। इसे हिंदी में स्पिनर कहते हैं। ये घुमाकर नंबर दिखाता है। हेलो बच्चों, ये देखो, ये है स्नेक एंड लैडर बोर्ड। इसे हिंदी में सांप सीढ़ी बोर्ड कहते हैं। इसमें ऊपर नीचे चलते हैं मेरे लाल। ये सांप सीढ़ी बोर्ड है। अब ये देखो, ये है डोमिनोज। इसे हिंदी में डोमिनोज कहते हैं। इन्हें जोड़कर गिराते हैं। ये डोमिनोज है। अब ये देखो बच्चों, ये है मिनी बास्केटबॉल हूप। इसे हिंदी में छोटा बास्केटबॉल रिंग कहते हैं। इसमें गेंद डालते हैं। ये छोटा बास्केटबॉल रिंग है।